إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا. محترم حضرات، اس سے پہلے ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو، تقریباً 13 سال کی سیرت کو مختصر طور پر سماعت فرمایا، اور ان 13 سالہ مدت میں آپ نے غور کیا ہوگا، تدبر کیا ہوگا، فکر کیا ہوگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب غار حرا میں حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام وحی لے کر آئے، اس وقت سے لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے معراج میں جا کر آنے کے بعد اور بیعت عقبہ کبریٰ کے بعد تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طرح ستایا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر طرح سے ستایا گیا، کبھی آپ کے پیٹ پر اوجڑی ڈال دی جاتی تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت و تبلیغ سے پیچھے ہٹ جائیں، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر کانٹے بچھائے جاتے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کی جو تبلیغ کر رہے ہیں اس سے رک سکیں، کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سب و شتم کیا جاتا، زبان دراز کی جاتی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم باقاعدہ اس کام کو لے کر آگے بڑھے اور اللہ رب العالمین کی تبلیغ کرتے رہے، دین اسلام کی تبلیغ کرتے رہے. یہ صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی نہیں تھا بلکہ آپ کے اصحاب کو بھی ستایا جاتا تھا. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کون بھول سکتے ہیں؟ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، مکہ کے رؤسا چھوٹے چھوٹے بچوں کے ہاتھوں میں ان کے گلے پر رسی ڈال کر چھوٹے بچوں کے ہاتھ میں دیتے، ان کو لے کر جاؤ اور مکہ کے وادیوں میں پہاڑوں پر ان کو لے کر گھومو پھرو. یہ چھوٹے چھوٹے بچے حضرت بلال، جن کا مقام اتنا بڑا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے مقام، ان کے مرتبے کی، ان کے فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زبان مبارک سے سنائی ہیں. اس بلال کو لے کر چھوٹے چھوٹے بچے مکہ میں گھوما کرتے، پھرا کرتے تھے. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو انتہائی تکلیف دی جاتی اور کہا جاتا کہ تم اسلام سے پلٹ کر آؤ، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہو اللہ احد، نہیں اللہ ایک ہے کا نعرہ لگاتے. حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے چچا چٹائی میں لپیٹ کر نیچے سے دھواں دیتے، صرف اس لیے کہ وہ اسلام سے نکل آ جائیں، وہ اسلام کو چھوڑ کر پھر اپنے آبا و اجداد کے دین پر، اپنے ملت کے دین پر پھر واپس آ جائیں. لیکن حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان مصیبتوں کو جھیلتے. اور اسی طرح حضرت عمار، یاسر اور حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو کون بھول سکتا ہے؟ حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر تو اتنا بربریت کیا گیا، اتنا ظلم کیا گیا، ابو جہل حضرت سمیہ کے پاس آیا اور کہا کہ اے سمیہ اسلام سے پلٹ جاؤ. سمیہ نے کہا کہ میں اسلام سے ہرگز نہیں پلٹوں گی، میں نے اسلام قبول کیا ہے، اسلام سے میں نہیں پلٹنے والی. ابو جہل نے کہا پلٹ آؤ ورنہ انجام بہت ہی خطرناک ہوگا. حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی جو جی چاہے کر لو، اسلام ایک مرتبہ میں لے کر آئی ہوں، اب اسلام سے پلٹنا گوارا نہیں کرتی. ابو جہل غصے میں آیا، دو اونٹ لیا، ایک کا رخ مشرق کی طرف اور دوسرے اونٹ کا رخ مغرب کی طرف کیا. سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ایک ٹانگ ایک اونٹ سے باندھی اور دوسری ٹانگ دوسرے اونٹ سے باندھا، پھر اس کے بعد نیزہ لے کر آیا، نیزہ جو نوکیلا ہوتا ہے، وہ نیزہ لے کر آیا اور حضرت سمیہ سے کہنے لگا کہ سمیہ اسلام سے پلٹ جاؤ ورنہ انجام بہت خطرناک ہوگا. سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر بار انکار کرتی. ابو جہل تیش میں آ کر نیزہ اٹھاتا ہے، اٹھا کر حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شرمگاہ میں مار دیتا ہے.
उनके ज़बान से चीख निकलती है और फिर उनकी गर्दन ढलक जाती है, इंतकाल हो जाता है। इस जालिम ने इसी पर इक्तफा नहीं किया बल्कि गुलामों से कहा कि ऊँटों को हाँक दो, भगा दो, दौड़ा दो। दोनों ऊँट भगा दिए गए, दौड़ा दिए गए, जिसकी वजह से हजरत सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हा की लाश दो टुकड़ों में होकर गिर पड़ी। तो ये जुल्म, ये बर्बरियत कुफार मक्का दिया करते थे जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और अस्हाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। जब ये जुल्म अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी आंखों से देखा तो सहाबा इकराम को हुक्म दिया कि मक्का छोड़कर इस्लाम को बचाने के लिए, दीन को बचाने के लिए दारुल कुफर से दारुल अमन यानी मक्का से मदीने की तरफ कोच कर जाओ, निकल जाओ, हिजरत करो। हिजरत करने का मतलब यह था कि अपनी जान, अपनी माल, अपनी दौलत, अपनी हर चीज को छोड़ छाड़ कर सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की खातिर, इस्लाम की खातिर, इस्लाम को बचाने के लिए अपनी जान को लेकर एक जगह छोड़कर दूसरी जगह, अमन की जगह चले जाएं। लिहाजा साहबा इकराम हिजरत करके मदीने की तरफ जाने लगे। सबसे पहले हिजरत करने वाले अबू सलमा रजी अल्लाह तआला ने, जो बैत अकबा कुबरा से एक साल पहले उन्होंने हिजरत की। इनके ताल्लुक से आता है जब ये हिजरत करना चाहे तो उनके ससुराल वाले, उनके घर वाले उनके पास आए। ससुराल वालों ने कहा कि तुम मक्का छोड़कर मदीना जा रहे हो और हमारी बच्ची तुम्हारे साथ है, ये कैसे मुमकिन हो सकता है। लिहाजा उन्होंने उनकी बीवी को छीन लिया ससुराल वालों ने। अबू सलमा के घर वालों को बड़ा ताऊ आया, तेज आया, कहने लगे कि तुम हमारे इस आदमी से अपनी बच्ची को छीन लिए, लिहाजा हम अब इनके बच्चे को छीन लेते हैं, ये बच्चा हमारे साथ रहेगा, इस बच्ची के साथ नहीं रहेगा। दोनों फरीक ने उनके एक एक हाथ को, बच्चे के एक एक हाथ को पकड़ा और खींचम तानी करने लगे, ये इधर खींच रहे हैं, वो उधर खींच रहे हैं, जिसकी वजह से बच्चे का एक बाजू उखड़ गया। अलगर्स अबू सलमा रजी अल्लाह तआला तने तनहा मक्के से मदीने की तरफ हिजरत कर गए। ये देखिए इस्लाम को बचाने की खातिर सहाबा इकराम ने किस तरह से काम लिया, किस तरह से अपना माल, दौलत, जा व हशमत, रिश्तेदार, अज़ा व अकारिब को छोड़कर सिर्फ इस्लाम की खातिर मक्का से मदीने की तरफ हिजरत करने लगे। ये कोई मामूली बात नहीं है। आज मैं अगर कह दूं किसी को कि हैदराबाद छोड़कर आप फलां जगह चला जाओ, क्या आप चले जाएंगे? हरगिज़ नहीं जाएंगे। आप सोचेंगे अपने अज़ा के बारे में, अपने अकारिब के बारे में, अपने रिश्तेदार के बारे में, अपने अपने बेटों के बारे में, अपने माल के बारे में, अपने बच्चों के बारे में सोचेंगे, एक बार नहीं, हजार बार नहीं, एक लाख मरतबा सोचेंगे। फिर उसके बाद जो नतीजा निकलेगा वो इनकार कर रहेगा कि मैं अपने बच्चों को, अपने खानदान को, अपने वतन को छोड़कर जाने वाला नहीं हूं। लेकिन सहाबा इकराम ने इस्लाम के खातिर, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रजा के लिए जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जैसे हुक्म मिला, अपनी तमाम चीजों को छोड़कर मदीने की तरफ हिजरत करने लगे। उनमें एक है हजरत सुहेब रजी अल्लाह तआला। हजरत सुहेब रजी अल्लाह तआला जब मदीना हिजरत करना चाहा तो कुफार मक्का ने कहा कि ए सुहेब, जब तुम यहां आए तो इंतहाई हकीर थे, फकीर थे, गरीब थे, तुम्हारे पास माल नहीं था, यहां आने के बाद तुम मालदार हो गए, दौलतमंद हो गए, और जब यहां से तुम जा रहे हो तो अपने साथ साथ मालो दौलत को भी ले जा रहे हो, ये कैसे मुमकिन है? हजरत सुहेब ने कहा, अच्छा ये बताओ, अगर मैं ये माल, ये दौलत, ये हशमत, ये रुपया, ये दीनार और दिरहम यहीं छोड़ूंगा तो क्या तुम मुझे मक्का से मदीना जाने दोगे? कुफारे मक्का ने कहा, हाँ, ऐसी सूरत में हम तुम्हें मक्का से मदीना जाने देंगे। लिहाजा हजरत सुहेब रजी अल्लाह तआला अल्लाह रब्बुल आलमीन की खातिर अपना माल, अपनी दौलत, रुपया, दीनार और दिरहम सब कुछ मक्का छोड़कर मदीने की तरफ हिजरत करने लगे। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मालूम हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सुहेब ने नफा उठाया, सुहेब ने नफा उठाया। इसी तरह उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला, अय्याश रजी अल्लाह तआला, हिशाम बिन आस बिन वाइल रजी अल्लाह तआला ने एक जगह बैठकर आपस में तय किया कि हम फुला जगह सुबह दम उठकर एक जगह जमा होकर
हिजरत करेंगे मदीने की तरफ। तयशुदा मकाम पर हजरत अय्याश रजी अल्लाह तआला और उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला पहुंच गए, मगर हिशाम रजी अल्लाह तआला को मक्का के रुआसा ने, मक्का के लोगों ने पकड़ लिया, जिसकी वजह से वो हिजरत नहीं कर सके। हजरत उमर बिन खत्ताब और हजरत अय्याश रजी अल्लाह तआला दोनों ने मिलकर हिजरत की मक्का से मदीना की तरफ। जब ये कुबा पहुंचे, कुबा में नाजिल हुए, तो अबू जहल और हारिस ये दोनों कुबा आए, आकर अय्याश रजी अल्लाह तआला उसे कहने लगे, देखो हम अभी मक्का से आ रहे हैं, तुम्हारे मां को देखकर आ रहे हैं, तुम्हारी मां ने यह कसम खाई है कि जब तक मैं अय्याश का चेहरा न देख लूं उस वक्त तक सर में न कंघी करूंगी और न मैं धूप से साई की तरफ आऊंगी। यानी उन्होंने कसम खाई थी कि मैं कंघी भी नहीं करूंगी और धूप से हटूंगी भी नहीं, साई में नहीं आऊंगी। ये लोग आकर हजरत अय्याश से कहने लगे, तुम्हारी मां ने इस तरह की कसम खाई। ये बात सुनते ही हजरत अय्याश को अपनी मां पर बड़ा तरस आया, प्यार आया, कहने लगे मैं मक्का जाऊंगा अपनी मां की कसम को पूरा करने के लिए। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला कहने लगे, ऐ अय्याश, ये लोग बड़े मक्कार हैं, तुम्हें फितने में मुब्तला करना चाहते हैं, लिहाजा इनकी बात में ना आओ, इनके बहके में ना आओ। हजरत अय्याश कहने लगे, नहीं मैं जाऊंगा। तो उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला उन्होंने कहा कि ठीक है, जब तुमने ये तय कर लिया है मक्का जाने का, तो ये लो मेरी ऊँटनी ले लो, बड़ी उम्दा ऊँटनी है, बड़ी तेज रूह है, बड़ी तेज दौड़ने वाली है, और देखो अगर इनकी जानिब से तुम्हें कुछ शकूक शुबहात का इल्म हो जाए तो इस ऊँटनी पर सवार होकर फौरन भाग खड़े होना, भाग आ जाना वापस। लिहाजा हजरत अय्याश रजी अल्लाह तआला हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला अन्हु की जानिब से दी गई ऊँटनी पर बैठे और सफर तय करने लगे मक्के का। थोड़ी दूर जब गए तो अबू जहल कहने लगा कि भाई ये मेरा ऊंट तो बड़ा सुस्त निकला। हजरत अय्याश से कहने लगा, ये मेरा ऊंट तो बड़ा सुस्त निकला, अब क्या किया जाएगा? मैं चाहता हूं ऐ अय्याश तुम्हारी ऊंटनी पर तुम्हारे पीछे बैठ जाऊं, क्या तुम मुझे इजाजत दोगे? हजरत अय्याश ने कहा, क्यों नहीं, बैठ जाओ। ऊंटनी को बिठा दी। जैसे ही उन्होंने अपनी ऊंटनी को बिठा दी, हारिस और अबू जहल ने भी अपने अपने ऊंटों को बिठा दिया। जब जमीन पर उतर आए तो दोनों हजरत अय्याश की तरफ दौड़ पड़े, लपक पड़े, उनको पकड़ा, पकड़ कर रस्सी से बांधा और बंधे हुए हालत ही में मक्के की तरफ लेकर गए और कहने लगे कि ऐ अहले मक्का, मक्के वालों, देखो हमने इस बेवकूफ के साथ जैसा सुलूक किया है, तुम भी अपने बेवकूफों के साथ ऐसा ही सुलूक करो। यानी उनको मक्कारी के साथ पकड़ो, रस्सी के साथ बांधो और किसी भी तरीके से मक्के से मदीने की तरफ हिजरत न करने दो। हजरत, आपने देखा कि जो मुशरिकीन, जो मोमिनीन मुसलमान हिजरत करने का अज़्म किए थे, उनके साथ मुशरिकीन मक्का का कैसा सलूक रहा। मुशरिकीन मक्का पकड़ा करते थे और अब तक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत अबू बकर सिद्दीक और हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला ने हिजरत नहीं की, और बाज़ मुशरिकीन को भी, बाज़ मुसलमानों के भी मुशरिकीन मक्का ने पकड़ कर रखा था, उनको हिजरत करने नहीं दे रहे थे, और जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर सिद्दीक और हजरत अली मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अनहु को रोक रखा था, ताकि अल्लाह रब्बुल आलमीन का जब हुक्म आ जाए तो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला के साथ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी हिजरत कर सकें। जब हिजरत हो रही थी, मुशरिकीन मक्का ने देखा कि लोग पे दर पे लकोदख अपना माल, अपनी दौलत लाद फांद कर औस और खजरज के कबीलों में चले जा रहे हैं। उन्हें बड़ा गम हुआ और गम के अलावे उनके दिल में फूटने पड़े कि कैसे मुसलमान हिजरत करके मक्का से मदीना जा रहे हैं, ये कोई मामूली बात नहीं। लिहाजा मुशरिकीन मक्का को एक बड़ा ख़तरा लाहिक था। मुशरिकीन को मालूम था कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर कमाल क़ियादत, रहनुमाई के साथ साथ किस कदर इंतहाई दर्जा क़ुव्वत तासीर मौजूद है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर,
और उनको ये भी मालूम था कि सहाबा में कैसा इस्तिकलाल, कैसा अज़्म, हौसला, फिदाकारी का जज्बा है। उनको ये भी मालूम था कि औस और खजरज में कितनी सलाहियत है, कितनी कुव्वत है, ताकत है जंग करने की। बड़े परेशान थे और उनको ये भी मालूम था ये सारे चीज़ें सिर्फ जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से हो रही है। लिहाजा वो औस और खजरज का मुकाबला नहीं कर सकते थे। इसी तरह सहाबा इकराम में जो जज्बा जिहाद था, फिदाकारी का, जान निसारी का, उससे भी परेशान थे। और एक तरफ से इसलिए भी परेशान थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बोलते थे तो लोग उनकी बात मानते थे, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर कमाल क़ियादत, क़ियादत का कमाल था। इन सब बातों से परेशान थे, और इन सब बातों की सिर्फ एक वजह थी, वो थी इस्लाम तबलीग। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही कर रहे थे। उन्होंने सोचा कि क्यों ना जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल किया जाए, क्यों ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही चिराग बुझा दिया जाए। इस सिलसिले में वो मक्के में दारुन नदवा, एक पार्लियामेंट है, वहां पर उन्होंने एक मजलिस मुनाकिद की, एक इज्तिमा मुनाकिद किया, जिसमें कुफार के बड़े बड़े रुअसा थे, जैसे अबू जहल, शेबा बिन रबिया, नजर बिन हारिस, अबुल बख्तरी, उमैया बिन खल्फ वगैरह वगैरह। ये तमाम लोग एक वक्त मुकर्ररा पर दारुन नदवा मीटिंग में जो मुनाकिद होने वाली थी वहां पहुंच गए, बैठ गए। कहा जाता है उतने में इबलीस एक शेख जलील की सूरत में हाजिर हुआ, चादर ओढ़े हुए, दरवाजे के सामने रास्ता रोक कर आकर खड़ा हो गया। लोगों ने पूछा ये कौन है? इबलीस ने कहा ये अहले नजद का एक शेख है, तुम्हारा प्रोग्राम सुनकर यहां हाजिर हुआ है, बईद नहीं कि तुमको अच्छे अच्छे मशवरे दे, मशवरे देने के लिए भी मैं तैयार हूं। लोगों ने कहा अच्छा ठीक है, दरवाजे के सामने क्यों खड़े हो, अंदर आ जाओ। अंदर आ गए, अब लोग बातें करने शुरू करे, एक दूसरे लोग तजवीज़ देना शुरू किए। सबसे पहले अबुल अस्वद ने यह तजवीज़ दी कि हम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने वतन से निकाल देंगे, अपने शहर से जिला वतन कर देंगे। फिर मोहम्मद कहाँ जाते हैं, कहाँ रहते हैं, क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, हमें से कोई लेना देना नहीं, कोई सरोकार नहीं। इबलीस जो कि उस मजलिस में हाजिर था कहने लगा ऐसा ना करो, अगर तुम मोहम्मद को जिला वतन कर दोगे तो क्या तुम देखते नहीं कि मोहम्मद की जबान में कितनी मिठास है, उसके बोल कितने उम्दा हैं, बईद नहीं कि वो किसी बस्ती में किसी जगह पर नाजिल हो और लोगों को अच्छी अच्छी बातें बताएं, लोग उसके पैरोकार बन जाएं, और इन्हीं लोगों को लेकर मोहम्मद फिर तुम पर हमला न कर दे और तुम्हारे शहर में दाखिल होकर तुमको जैसा चाहे तुम्हारे साथ वैसा सलूक करे, लिहाजा ये राय मुनासिब नहीं है। इस पर अबुल बख्तरी ने कहा हम उसे लोहे की बेड़ियों में जकड़ देंगे और उसके मौत का इंतजार करेंगे, जैसा कि हमने नाबिगा और जुहैर के साथ किया, ये अरब के बड़े बड़े शोरा थे, जैसा कि हमने नाबिगा और जुहैर के साथ मुआमला बरता है उसी तरह मोहम्मद के साथ बरतेंगे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों में जंजीरों, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों में जंजीरें डाल देंगे, मोहम्मद को जंजीरों में जकड़ देंगे और उनकी मौत का इंतजार करने लगेंगे। इबलीस ने कहा कि ये भी राय मुनासिब नहीं है, ये बात भी ठीक मालूम नहीं होती, क्योंकि किसी भी तरीके से मोहम्मद के असहाब को बात मालूम हो जाएगी, मोहम्मद के असहाब आएंगे और उनको छुड़ा कर लेकर जाएंगे, बाद में फिर एक फौज तैयार करके ये लोग तुम पर हमला न कर बैठें, इसलिए ये राय भी मुनासिब नहीं है। एक और शख्स उठा, ये दोनों तजवीज पार्लियामेंट दारुन नदवा में रद्द की जा चुकी थी, पार्लियामेंट ने इन दोनों तजवीजों को कबूल नहीं किया, तो तीसरी एक मुजरिमाना तजवीज ये पेश की गई, और उसे पेश करने वाला मक्का का बड़ा मुजरिम अबू जहल था। उसने कहा कि उस शख्स के बारे में, यानी मोहम्मद के बारे में मेरी एक राय है, मैं देखता हूं कि अब तक तुम लोग उस पर नहीं पहुंचे। लोगों ने कहा ए अबुल हकम क्या राय है, राय तो बताओ। अबू जहल ने कहा मेरी राय ये है कि हम हर हर कबीले से एक मजबूत साहिब नसब नौजवान का इंतखाब कर लें, फिर हर एक एक के हाथ में एक तेज धार
तलवार थमा दें और सब के सब उस शख्स का यानी मोहम्मद का रुख करें और इस तरह एक बारगी में एक लख्त मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तलवार मार कर कत्ल कर दें। जैसे ही एक आदमी ने तलवार मारी हो यूं हमें उस शख्स से राहत मिल जाएगी। कहा इस तरह मारे एक बारगी में जैसे एक ही आदमी ने तलवार मारी हो यूं हमें इस शख्स से राहत मिल जाएगी और इस तरह कत्ल करने का नतीजा ये निकलेगा कि इस शख्स का खून सारे कबाइल में बिखर जाएगा और बनू अब्द मुनाफ सारे कबीलों से जंग भी नहीं कर सकेंगे। सारे कबीले कबीले के एक एक लोग और वो भी नौजवान, उनके हाथों में तलवार, पूरे मिलकर एक बारगी में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कत्ल करेंगे तो पूरे कबीलों से बनू अब्द मुनाफ हम लड़ाई नहीं कर सकेंगे। ये देखिए कितना होशियार था और कितना ज़हीन व फतीन था, कैसी राय उसने कायम की। लिहाजा ये शख्स ये लोग बनू अब्द मुनाफ हमसे लड़ाई भी नहीं करेंगे, लिहाजा दियत पर राजी हो जाएंगे, दियत देंगे और हम बच जाएंगे। इबलीस ने कहा ये राय दुरुस्त मालूम होती है, अब तक हमने जितने राय भी सुनी है, जितने भी तजवीज़ हमने सुनी है, उनमें सबसे अच्छी राय, सबसे तजवीज़ राय ये तजवीज़ ये है, इसके अलावा सब बेकार राय हैं। लिहाजा इबलीस की बात को, अबू जहल की बात को मान लिया गया। उसके बाद फिर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने के लिए एक साजिश रची गई। इंशाल्लाह वो क्या साजिश थी और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उन्होंने कैसे कत्ल करना चाहा, आगे के इंशाल्लाह बरोज़ हफ्ता फिर उसके ताल्लुक से उसकी वजाहत होगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह ताला हम तमाम को सुनी हुई बातों को अच्छी तरह से नश करके उनसे कुछ दुरुस्त इबर हासिल करके नसीहत पकड़ने की तौफीक अता फरमा। आमीन व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।